हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में। दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आई हूँ। आज मैं आपको बताने वाली हूँ नज़ला खांसी को दूर करने के जबरदस्त नुस्खा। 100% कारगर आजमाया हुआ नुस्खा। आइए जानते हैं इसके बारे में। बरसात के मौसम में हमारे लिए बहुत सारी सावधानियां बढ़ जाती है। इस मौसम में हमारी थोड़ी भी लापरवाही हमारे लिए बहुत बड़ी सजा बन जाती है। कुछ लोगों को ये समस्या होती है कि अगर वो जरा भी बारिश में भीग जाते हैं तो उन्हें बहुत जल्दी खांसी और जुकाम लग जाता है, जिससे उन्हें कई दिन तक इस समस्या का सामना करना पड़ जाता है। लेकिन आज मैं आपके लिए जो नुस्खा लेके आई हूँ उसकी मदद से आपको इस समस्या से जूझना नहीं पड़ेगा, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसा नुस्खा जिसे आप अपनी खांसी जुकाम से बस कुछ ही पल में छुटकारा पा सकते हैं। ये नुस्खा आपके घर में उपलब्ध कुछ साधारण चीजों से बन जाएगा। तो आइए जानते हैं इसे कैसे बनाना है। इस नुस्खे को बनाने के लिए हमें कुछ सामग्री चाहिए, जो कि है अदरक, शहद और काली मिर्च। अब जानते हैं इसे बनाने की विधि। इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले अदरक का एक छोटा सा पीस लेकर इसको बहुत छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें, जिससे हम इसको आसानी से पीस सके। फिर काली मिर्च के 15 से 20 दाने लें और अब अदरक और काली मिर्च को एक कुटनी में बारीक कूट लें। याद रखें कि इनको बहुत बारीक कूटना है। जब ये अदरक और काली मिर्च पीस जाए तो इनको एक बाउल में लेकर इसमें 1 चम्मच शहद मिलाएं और इनको अच्छे से मिक्स कर लें। अब आपका ये नुस्खा बनकर तैयार है। जिन व्यक्तियों को खांसी या फिर जुकाम है उनके लिए बहुत ही लाभकारी है ये नुस्खा। आप इसे दिन में एक बार 1 चम्मच लें और आपको बहुत जल्दी खांसी या जुकाम से राहत मिलेगी। और यदि आपको बहुत जल्दी खांसी या जुकाम बार बार लग जाता है तो आप इसको रोजाना भी ले सकते हैं, और अगर आप चाहें तो इसको ज़्यादा मात्रा में भी बनाकर यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल ढूंढ रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ। मैं आऊँगी रोजाना नए घरेलू उपचारों के साथ, जिससे आप अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं। तब तक के लिए फिट रहें, हेल्दी रहें, खुश रहें। थैंक यू।